आइए भाई, कहाँ रह गए सभी लोग? जल्दी से आइए भाई। जी रश्मि जी, अरुणा, सोनिया, बिंदु, फरीन, आइए भाई जल्दी से। ओके जी रश्मि जी, अरुणा, यस, आज हम दो नॉवेल्स बचे हुए हैं वर्जीनिया वुल्फ के, उनको पढ़ने जा रहे हैं, राइट? और जो कल हमने जो पढ़े थे वो, एक तो मिसेस डेलो भी पढ़ा था जो बहुत इंपॉर्टेंट नॉवेल है इसका, वर्जीनिया वुल्फ का, और आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो ऑरलैंडो आप बायोग्राफी पढ़ने जा रहे हैं, राइट? दिस नॉवल वॉज रिटन इन 1927। इट इज़ ए नॉवल बाय वर्जीनिया वुल्फ, फर्स्ट पब्लिश्ड ऑन 11th October 1928, अ हाई स्पिरिटेड रोम्प इंस्पायर्ड बाय द ट्यूमल्टुअस फैमिली हिस्ट्री ऑफ वुल्फ लवर एंड क्लोज फ्रेंड। इट मीन्स इट इज ऑल्सो, यू नो, इट हैज ऑल्सो द ऑटोबायोग्राफिकल टच लाइक अदर नॉवल्स ऑफ वर्जीनिया वुल्फ, राइट? The aristocratic poet and novelist Vita Sackville West, it is arguably one of Woolf's most popular novels, a history of English literature on in satiric form. It is based on transgender, right? So ye naya concept tha bilkul, and this concept was raised by Virginia Woolf. Book describes the adventures of a poet who changes sex from man to woman and lives for centuries. Jo kai shatabdi tak jeeta and he changed his, you know, gender. Meeting the key figures of English literary history, considered a feminist classic, the book has been written about extensively by scholars of women's writing and gender and transgender studies. जिसमें हम women's writing, hello Sally, right, transgender की बात करते हैं, women's writing की बात करते हैं, feminist theories की बात करते हैं. So we can find, you know, the work or the theme, feministic theme in that way, right? हाँ मोनिका जी, मैम क्लास चल रही है, आप यूट्यूब पे देखते क्यों नहीं हो? नहीं, लाइव क्लास चल रही है, आप देखो एक गूगल ट्यूटोरियल डालेंगे तो लाइव क्लास चल चुकी है। नहीं नहीं बिल्कुल है, आप नहीं, कभी कभी इनका मैसेज नहीं पहुंचता है तो आप एक बार चेक कर लिया करें भाई, राइट? The story of Orlando spans over 300 years. इसमें जो कहानी कवर होती है वो लगभग 300 years की कवर होती है, from 1588 to 1928. During this time, Orlando ages only 36 years. जिसमें एक ऑर्लैंडो नामक कैरेक्टर है जिसकी उम्र 36 years है, right? And changes gender from a man to a woman. वो एक आदमी से एक woman में अपना gender जो है change कर लेता है. This fantastic story opens with the protagonist Orlando, a young noble boy, pretending to chop off the heads of Moors. जो ये pretend करता है कि उसने एक मूर का जो है सर काट दिया है, just like his father and grandfather had done. क्योंकि इसके पिता और इसके दादा जो थे, they belong to that clan and they used to fight in the battles. He is too young to fight. वो कहता है वो इतना छोटा है कि वो लड़ नहीं सकता है, but he longs to go on adventures around the world like his family. वो अपने परिवार के दूसरे लोगों की तरह, ही वॉन्ट्स टू गो ऑन द एडवेंचर्स अराउंड द वर्ल्ड. यंग ऑरलैंडो गोज आउट इन टू द वुड्स टू राइट पोएट्री एंड ही फॉल्स असलीप. लेकिन अपार्ट और इन स्पाइट ऑफ गोइंग इन द वॉर और एडवेंचर्स,
he goes to the woods where he wanted to write poetry, he intends to write poetry, and he falls asleep. वहाँ वो सो जाता है. He is awakened by a trumpet sounding that the Queen Elizabeth has arrived. अब उसे एक विजय बिगुल बजता है और उससे पता चलता है कि क्वीन एलिजाबेथ की जो मार्च है वहाँ से गुजर रहा है. Orlando runs to his house to get ready. When the Queen sees him, she is impressed by his youth and innocence. अब वो बहुत तेजी से घर की तरफ भागता है so that he can get ready. And because when he wanted to present himself before the Queen, and when Queen sees him, she is impressed by his youth and innocence. 2 years later, she sends for him to come to her court. 2 साल बाद वो अपनी कोर्ट में उसको बुलाती है. There she makes him steward, और वहाँ उसको अपना steward बना लेती है. Treasurer and her lover, giving him all the wealth and status he could want. मतलब जो उसको चाहिए था उसको treasurer और अपना प्रेमी भी बना लेती है, because it was just a imagine or imaginary part. But when she sees Orlando kissing a young girl, she becomes furious and smashes her mirror with a sword. अब इसी बीच में जो क्वीन है वो ऑर्लैंडो को एक यंग गर्ल को किस करते हुए देखती है, एंड शी बिकम फ्यूरियस एंड स्मैशेस हर मिरर विद ए स्वॉर्ड. अपने शीशे को, अपने मिरर को तलवार से, दर्पण को तलवार से तोड़ देती है. फॉर ए वाइल ऑर्लैंडो टेक्स अ स्पेंडिंग टाइम विद पीपल ऑफ लो काइंड. ऑर्लैंडो कुछ समय जो लो स्टेटस के पीपल हैं, जो उसके मतलब उस समूह के लोग थे, उनके पास कुछ समय गुजारता है. He frequents pubs and has his way with many young women. Pubs में जाता है, बहुत सारी young women के साथ time pass करता है. When he grows tired of this lifestyle, he heads back to the court. जब थक जाता है इस lifestyle से, फिर वापस court में पहुँचता है. This time under King James I, लेकिन अब Queen Elizabeth की death हो चुकी थी, और now जो King James I था उसका time आता है. He dates many pretty and wealthy women. He becomes engaged to, you know, Euphrosyne, a woman of incredibly high birth and connections. अब एक नई, एक और महिला होती है जिसका नाम Euphrosyne होता है, वो उससे अटैच्ड होता है, जो एक बहुत हाई फैमिली से बिलोंग करती थी. This is the winter of the great, you know, frost, and King James has turned the frozen river into a carnival scene. One night on the river, Orlando sees a figure skate past him. अब एक विंटर का टाइम होता है. दिस इज द विंटर ऑफ द ग्रेट फ्रॉस्ट एंड किंग जेम्स हैज टर्न द फ्रोजन रिवर इनटू ए कार्निवल सीन. अब वो जो, क्योंकि ठंड होती है वहाँ पर, सर्दी से जो नदी का पानी जम जाता है. नाउ ही क्रिएटेड अ, यू नो, स्पोर्टिव सीन देयर. एंड वन नाइट ऑन द रिवर ऑरलैंडो सीज अ फिगर स्केट पास्ट. एक ऐसा सीन देखता है जिसको उसको पास्ट की याद दिलाती है, पास्ट में पहुँच जाता है. ही इज नॉट श्योर वेदर इट इज अ मैन और अ वुमेन, but he is incredibly attracted to it. He doesn't know, he is not able to identify the figure, whether he or she is a man or woman, or it is a man or woman, but he is incredibly attracted to it. It turns out to be the Russian princess Sasha. Aur baad mein usko pata chalta hai ki ye Russian princess Sasha hai, because Orlando speaks fluent French, he is the only one who can converse with her. Ab क्योंकि ऑर्लैंडो बहुत अच्छा फ्रेंच बोल सकता था, तो ओनली ही कुड टॉक, ही कुड कन्वर्स विद हर. दे ग्रो वेरी क्लोज, बिकम लवर, एंड प्लान टू रन अवे टुगेदर. वन डे ऑर्लैंडो सीज हर इन द नी ऑफ ए रशियन सेलर एंड ही ग्रोज वेरी एंग्री. एक दिन देखता है कि ऑर्लैंडो उसे देखता है कि वो एक रशियन सेलर के घुटनों में, मतलब उसके घुटनों में झुकी हुई है, घुटनों के बल उसके सामने झुकी हुई है. वो बहुत नाराज हो जाता है. शी अश्योर्स हिम दैट नथिंग एट ऑल इज गोइंग ऑन. अब वो कहती है, उसको विश्वास दिलाती है कि ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा था जैसे वो समझ रहा था. दे प्लान टू लीव लंदन टुगेदर दैट नाइट, बट ऑर्लैंडो वेट्स फॉर सासा एंड सी नेवर अराइव्स. अब दे प्लान दैट दे विल गो, दे विल रन अवे फ्रॉम देयर, बट व्हेन ही वेट्स फॉर हर, शी डज नॉट और सी नेवर अराइव. ऑर्लैंडो राइड्स टू द रिवर टू फाइंड दैट द फ्रॉस्ट हैज ब्रोकन. अब वो वापस नदी की तरफ जाता है, जहाँ देखता है कि कहीं वो जो मतलब बर्फ है वो पिघली है कि नहीं पिघली है. Hundreds of people are stranded on icebergs, and he watches as the Russian ship drifts away. Now he sees that Russian ship jo hai wahan se aa rahe the. So matlab now he sees hundred of soldiers. It means that have come from Russia. Heartbroken, Orlando closes himself up inside his house with 365 rooms and 52 staircases. Now, when he was heartbroken, Orlando, because he could not find
his beloved, his lover Sasa. So he closes himself and in the inside the house, and that house was made of 365 rooms and 52 staircases. He decides that he will concentrate all his efforts on writing. He invites Nice Green, a famous poet, to his house, and although Nick is entertaining, their difference in class is clearly a great barrier between them. Now, because he wanted, or he is destined to be a writer, so he invites a famous poet of that age, and his name was Nick Green. Nick Green naam pe ek poet tha jo so invite karta hai, and although Nick is entertaining, their difference in class is clearly a great barrier between them. But they belong to a different class, so their class barrier, you know, creates a, you know, difference between them. When Nick returns home, he writes a parody of Orlando, a rich nobleman closed up inside his house. Ab wo jab Orlando, Nick apne ghar pahunchta hai, then he writes a parody of Orlando, and he describes that Orlando was a rich nobleman, but he closes himself inside his house. Orlando is once again heartbroken, and he burns all his poems and dreams save one, a poem entitled The Oak Tree. वो अपनी सारी पोएम्स को जला देता है, केवल एक पोएम उसकी बचती है जिसको जलने से बचा लेता है, उसका नाम होता है द ओक ट्री. Orlando decides to refurnish every room in his home. After this is done, he invites all the neighbors in, earning their respect. Now, because he had 365 rooms in his palace or in his house, so he refurnishes all the rooms, and he invites all his neighbors so that he can earn some respect, so that people can respect him. One afternoon, he sees a figure on horseback in his courtyard. It is an extremely tall woman. एक दिन वो अपने परिवार अपने आंगन में अपने courtyard में देखता है कि एक महिला एक घोड़े पर बैठकर आ रही है. It is extremely tall woman. The Archduchess Harriet of Romania. और ये कोई और नहीं थी, ये Archduchess थी रोमानिया, Harriet of Romania. Orlando is repulsed by her advances toward him. अब वो repulsed हो जाता है. It means he was overwhelmed. He decides to leave England immediately. मतलब repulsed, it means he does not want to get that advance which she was making to him or towards him, and he decides to leave England immediately. King Charles II sends Orlando to, you know, Constantinople as an ambassador. Now King Charles commissioned him as an ambassador. There he does such a good job that King Charles makes him a duke. और वो इतना अच्छा काम करता है उस commission में कि King Charles जो है उसको अपना duke बना लेता है. That night witnesses see Orlando lowering a rope down from his balcony, pulling up a woman. अब एक रात को क्या होता है कि witnesses see, कुछ लोग जो हैं वो देखते हैं कि Orlando जो है एक रस्सी फेंक करके एक वुमेन को अपनी बालकनी में खींच रहा है, एंड एम्ब्रेसिंग हर पैशनेटली, और बाद में उसको पैशनेटली गले लगा रहा है. द नेक्स्ट मॉर्निंग हिज सर्वेंट्स फाइंड Orlando अलोन इन हिज रूम. लेकिन अगली सुबह उसके नौकर जब जाकर देखते हैं तो Orlando अपने कमरे में बिल्कुल अकेला होता है. इन ए ट्रेंस अनेबल टू बी ऑकन अवेकन, मतलब वो एक कोमा में था कि उसे कोई जगह नहीं पा रहा था. ऑन हिज डेस्क दे फाइंड ए मैरिज सर्टिफिकेट बिटवीन Orlando एंड रोजीना पेपिटा, अ स्पेनिश डांसर. और उसकी डेस्क पर एक मैरिज सर्टिफिकेट दिखाई देता है जो Orlando और रोजीना पेपिटा का था. जो रोजीना पेपिटा थी वो स्पेनिश डांसर थी. एंड इंसरेक्शन अकेयर्स इन टर्की एंड मैनी फॉरेनर्स आर किल्ड. और तभी वहाँ एक घटना घटती है टर्की में, बहुत सारे विदेशी मारे जाते हैं. रॉबर्स ब्रेक इन टू Orlando's रूम, बट सिंस ही इज इन अ ट्रेंस दे थिंक ही इज ऑलरेडी डेड. अब रॉबर्स जो उसके कमरे में वो भी आक्रमण करते हैं उसके घर पर भी, और क्योंकि वो ट्रेंस में था, बेहोशी में था, तो उसके वो सोचते हैं कि पहले से मरा हुआ है. आफ्टर 7 days Orlando awakens, 7 दिन बाद उसकी आंखें खुलती हैं. फ्रॉम द ट्रेंस अ वुमेन, शी इज़ नॉट सरप्राइज, बट इट डज नॉट टेक हर लॉन्ग टू गेट यूज टू हर न्यू बॉडी. और जब 7 दिन बाद उठता है कि वो उसका जो शरीर था एक महिला का हो चुका होता है, लेकिन वो सरप्राइज नहीं होता है बिकॉज ऑटोमेटिकली ही वॉन्टेड टू ट्रांसफॉर्म और ट्रांसजेंडर, मतलब वो एक पुरुष से महिला के रूप में ट्रांसजेंडर हो चुका होता है. Orlando rides away with Rustam, an old gypsy, and joins Rustam's tribe in the mountains of Turkey. अब क्योंकि उस समय तुर्की में होता है, एम्बेसडर के रूप में होता है, ड्यूक के रूप में होता है, तो Orlando एक Rustam के साथ जो है एक पुराना जो जिप्सी था
उसके साथ घुड़सवारी करने जाता है एंड जॉइंस रुस्तम्स ट्राइब इन द माउंटेन्स ऑफ टर्की, और टर्की के माउंटेन्स पर जो रुस्तम की ट्राइब थी उसको उसमें जाकर शामिल हो जाता है। देयर सी फील्स, अब क्योंकि ही नहीं वो सी है, नाउ ही हैज बीन ट्रांसफॉर्म्ड इनटू लेडी, सी फील्स एट वन विद नेचर, बट द जिप्सीज मिसट्रस्ट ऑरलैंडो बिकॉज सी वैल्यूज स्ट्रेंज थिंग्स लाइक हाउसेस, बेडरूम्स एंड नेचर। अब समझिएगा, सी फील्स एट वन विद नेचर, नाउ सी फील्स दैट शी हैज कम वेरी क्लोज टू नेचर, बट द जिप्सीज, जिप्सीज जो है ये खानाबदोश लोग थे जो खुले में रहते थे, मिसट्रस्ट ऑरलैंडो, नाउ दे डू नॉट और दे आर नॉट एबल टू अंडरस्टैंड ऑरलैंडो बिकॉज सी वैल्यूज स्ट्रेंज थिंग्स लाइक हाउसेज, बेडरूम्स एंड नेचर, बिकॉज ही और सी बिलोंग टू अ वेरी रॉयल फैमिली, सो सी यूज टू लिव इन रॉयल प्लेसेज और रॉयल हाउसेज। ऑरलैंडो डिसाइड्स टू लीव दैम एंड सेल बैक टू इंग्लैंड, नाउ ही और सी कम्स बैक टू इंग्लैंड अगेन। On the ship voyage back to England, Orlando becomes romantic with the ship's captain. Now, because she was lady, now he started to get attracted towards a male figure and she gets romantic with the ship's captain, Nicholas. अब वो निकोलस के साथ थोड़ा मतलब intimate हो जाती है. Finally, she feels that what it is like to be a woman and she cannot decide which gender she enjoys. अब now, she is not able to find the real enjoy. She is not able to enjoy as a male or as a female. She has decided, she has tried both the gender. On returning to England, Orlando meets Archduchess Harriet again, but she finds out that he is really man, Archduke Harry. अब वो जब वापस आती है, और Orlando फिर उसी Archduchess Harriet से फिर से दोबारा से मिलता है, but she finds out that he is really man, Archduke Harry. लेकिन उसे पता चलता है कि वो Archduchess Harriet नहीं थी, बल्कि वो आर्कड्यूक हैरी नाम का एक आदमी था। नाउ देयर मे बी अ गुड गैप और गुड मैच बिटवीन देम। ही प्रपोजेस टू ऑरलैंडो बट शी फाइंड्स हिम टू स्लो एंड बोरिंग टू मैरी। अब वो जो हैरी है वो ऑरलैंडो को प्रपोज करता है, लेकिन उसे लगता है कि शी इज़ वेरी स्लो एंड बोरिंग टू मैरी। ऑरलैंडो टेक्स अ स्पेंडिंग टाइम विद फेमस पोएट्स ऑफ द 18th सेंचुरी लाइक एडिसन, ड्राइडन एंड पोल। नाउ ऑरलैंडो बिकॉज ही हैज़ बीन ट्रांसफॉर्म्ड and now he takes a ride, he spends some time with the famous poets of 18th century, right? But she soon tires of them too and begins spending time with some London prostitutes whose stories she finds entertaining. Ab inse hat karke wo London mein jo prostitutes thi unke sath samay guzarti hai and she comes to know that their story is much more interesting. As Orlando looks up to the sky above, she sees great clouds come over London. The 18th century is over and the 19th century has begun. Now, time passes, 200 years, around more than 200 years passes like that. And now he enters in the 19th century. The Victorian era is gloomy. No sunlight gets in and all the vegetation is overgrown. Now, he says that Victorian era is the era of darkness because nothing new, nothing, no sunlight gets, it means nothing new or nothing remarkable things happen in a Victorian days. Orlando feels pressure to yield to the spirit of the age and find a husband. Now, Orlando, because after a long time, she wishes to live like the common people, and at last she finds a husband. She goes out and thinks herself nature's bride. Ab wo kehti hai ki now she is going to marry with the nature, a woman married to the moor. She falls and twists her ankle. Moor matlab khule maidan, ghas ke maidan. Usse lagta hai ki usko nature se prem ho gaya, nature ki dulhan ban gayi hai. Aur wo jab girti hai to uski ankle twist ho jati hai. Just then a man rides up to rescue her. Ek aadmi usko aakar bachata hai. Mermaid Duke Bentrop, Selmerdine Esquire, within 2 minutes. 2 minute mein hi ek मेरमा ड्यूक बेंट्रॉप सेल्मरडाइन एस्क्वायर था जो उसको बचा लेता है। दे नो एवरीथिंग अबाउट ईच अदर, दे न्यू एवरीथिंग, इट मीन्स एंड नो दे आर मीन टू बी टुगेदर, एंड नाउ वेरी सून शी रियलाइजेज दैट दे हैव कम और दे हैव बीन बॉर्न टू बी टुगेदर। ऑरलैंडो कैन नॉट बिलीव दैट सेल हैज ऑल द गुड क्वालिटीज ऑफ द वुमेन, एंड सेल कैन नॉट बिलीव दैट ऑरलैंडो हैज ऑल द गुड क्वालिटीज ऑफ द मैन, बिकॉज दे वर अपोजिट सेक्स, सो they cannot believe the things that they have the qualities of both men and women, and Shell is a seaman, and when the wind changes
ही मस्ट लीव टू डू हिज ड्यूटी ऑन हिज शिप। वो एक सी मैन होता है, लेकिन जैसे हवा परिवर्तित होती थी उसको समुद्र में जाना होता था अपने काम के लिए। बिफोर ही गोज ही मैरीज ऑरलैंडो इन ए हैस्टी बट रोमांटिक सेरेमनी। जाने से पहले वो ऑरलैंडो से शादी कर लेता है एंड देन ही गोज। ऑरलैंडो फाइनली फिनिशेज द मैन्युस्क्रिप्ट ऑफ हर पोएम द ओक ट्री एंड शी ट्रेवल्स टू लंदन। वो अपनी ओक ट्री को फिनिश करती है और लंदन आ जाती है। देयर शी मीट्स निक ग्रीन, वहाँ फिर से वो निक ग्रीन से मिलती है, हु इज़ नाउ द मोस्ट एमिनियंट विक्टोरियन लिटरेरी क्रिटिक। नाउ वो हैज़ बीन द एमिनियंट विक्टोरियन लिटरेरी क्रिटिक। ही रीड्स हर पोएम एंड इज़ वेरी इंप्रेस्ड बाई इट। उसकी पोएम्स को पढ़ती है, बहुत प्रसन्न होती है। ही प्रोमिसज टू हैव इट पब्लिश विद एक्सीलेंट रिव्यूज एंड इट इज़ नाउ 1901। इन्हीं बातों को 1588 से लेकर के और जो है 1901 आ जाता है एज द किंग एडवर्ड थर्ड सेवन सक्सीड्स क्वीन विक्टोरिया ऑन द थ्रोन। और क्वीन विक्टोरिया के स्थान पर भी एक नया राजा एडवर्ड सेवन आ जाता है। द वर्ल्ड बिकम्स मच ब्राइटर इफ मोर डेस्परेट। सडनली अ लाइट बिकम्स वेरी ब्राइट एंड ऑरलैंडो इज स्ट्रक 10 टाइम्स ऑन द हेड। मतलब वो 10 गुना जो है बदल जाता है ऑरलैंडो, राइट। It is 10 a.m. on Thursday, October 1928. Orlando has been struck by the present. She is 36. अब Orlando उसी जगह उसी टाइम पर रुका हुआ था, उसकी एज अभी भी कितनी थी, 36 थी। Orlando goes to the store, smells a candle and thinks it is Sasa. वो एक जाता है स्टोर में, स्मेल कैंडल को लेता है और सोचता है कि सासा है। She realizes that everything is now connected to something else. और अब वो समझता है कि हर चीज़ किसी ना किसी से कनेक्टेड है। On the drive home from the store, Orlando thinks about all the different selves that composes her. On the drive home from the store, जब store से वो घर जाती है तो उसे लगता है कि all the different selves that composes her, सब अलग अलग चीज़ें जिससे वो बनी हैं। She calls for the one that is the real Orlando and then realizes that it is all of them. अब वो फिर एक component को बुलाती है जो वास्तव में Orlando होता है and then realizes that it is all of them. The present frightens Orlando, जो वर्तमान स्थिति थी उसको डराती है। She goes out to her oak tree to bury her book and decides against it. वो अपनी उसी ओक के पेड़ के नीचे जाती है ताकि अपनी किताब को वहाँ दफना सके, ठीक है। She looks out over her house, thinking now it now belongs to history as well as to herself. जो देखिए अब इतिहास बन चुका है। She thinks that her husband's ship is safe and she cries out his name. देखती है कि उसकी हस्बैंड का जो सिफ है बिल्कुल सेफ है, उसका नाम लेकर बुलाती है। देन ऑरलैंडो सीज द डेड क्वीन कमिंग वंस अगेन टू विजिट हर हाउस। फिर देखती है कि जो मृतक रानी थी महारानी एलिजाबेथ, उसके घर उसे देखने के लिए आ रही है। सी हियर्स एन एयरप्लेन अबोव एंड बियर्स हर ब्रेस टू द स्काई। सेल नाउ ए फाइन सी कैप्टन, जो उसका हस्बैंड था वो एक बहुत अच्छा सी कैप्टन बन चुका था। लीव्स डाउन एज ही डज दिस, अ वाइल्ड बर्ड स्प्रिंग हिम, द क्लॉक स्ट्राइक्स मिडनाइट, देन इट इज द प्रेजेंट। और घड़ी में रात के 12 बजते हैं और वही वो प्रेजेंट टाइम होता है। तो ऑरलैंडो की जस्ट इट इज अ स्टोरी एंड हाउ सी और ही, इट मीन्स इन बोथ जेंडर्स, हाउ ही और सी पासिस हर और हिज लाइफ इन 3 सेंचुरीज एंड सी सफर्स और सी गेट्स यू नो डिफरेंट एक्सपीरियंसिस एज ए मेल फिगर और एज ए फीमेल फिगर। तो बस इतना याद रखना, ये एक्सपेरिमेंटल नोवेल है, ऐसा संभव नहीं है कि वो 300 साल तक जी पाए, बट इन इमेजिनेशन और इन द डिफरेंट यू नो रिप्रेजेंटेशन सी गेट्स द थिंग्स। नाउ द नेक्स्ट नोवेल ऑफ वर्जीनिया वुल्फ इज वेव्स। इट वाज रिटन इन 1931। इट इज ए 1931 नोवेल बाय वर्जीनिया वुल्फ। इट इज कंसिडर्ड हर मोस्ट एक्सपेरिमेंटल वर्क। याद रखिएगा जो दो नॉवेल्स हमने पहले पढ़े थे उनमें मिसेस डेलोवे सबसे बेस्ट माना जाता है, और दीज नॉवेल्स आर आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, ऑरलैंडो एंड वेव्स। एंड बिकॉज जेम्स जॉयस और वर्जीनिया वुल्फ बोथ हैज एम्प्लॉयड टेक्नोलॉजी और टेक्निक दैट इज कॉल्ड नॉवेल्स ऑफ कॉन्शियसनेस और टेक्निक ऑफ कॉन्शियसनेस। सो यू कैन फाइंड यू नो एग्जाम्पल्स ऑफ कॉन्शियसनेस इन द नॉवेल्स वेयर यू कैन फाइंड डेवलपमेंट ऑफ द moral values, development of the you know mind of the novel of the characters in a different mood, different way. So it happens in that way also. It is considered her most experimental work and consists of soliloquies spoken by books 6 characters. इसमें 6 characters होते हैं और 6 characters जो हैं soliloquy में बात करते हैं।
एकांत में यानी एकल डायलॉग में बात करते हैं, जिसमें बर्नार्ड, सुजेन, रोदा, नेविले, जेनी एंड लुइस। ऑल्सो इम्पोर्टेंट इज परसिवल, द सेवेंथ कैरेक्टर। एक सातवां कैरेक्टर परसिवल होता है, वो भी इम्पोर्टेंट होता है, लेकिन जो मेन सोलिलोक्वीज हैं वो सिक्स कैरेक्टर्स की हैं। दो रीडर्स नेवर हियर हिम स्पीक टू हिज ओन वॉइस, जो सातवां कैरेक्टर है उसको रीडर्स कहीं नहीं देखते हैं कि वो अपनी अपनी आवाज़ में कुछ बोल रहा है। दो रीडर्स नेवर हियर हिम स्पीक इन हिज ओन वॉइस, द सोलिलोक्वीज देन स्पैन द कैरेक्टर लाइव्स आर ब्रोकन अप बाई नाइन ब्रीफ थर्ड पर्सन इंटरल्यूड्स डिटेलिंग ए कोस्टल सीन एट वेराइंग स्टेजेस इन द डे फ्रॉम सनराइज टू सनसेट। अब जो सोलिलोक्वीज हैं दैट स्पैन द कैरेक्टर्स लाइफ, अब वो कैरेक्टर्स की अपने लाइव को भी कहीं ना कहीं बताती हैं, एंड दैट दोज लाइव्स दैट इंसिडेंट्स ऑफ द लाइव्स आर ब्रोकन अप टू नाइन ब्रीफ थर्ड पर्सन इंटरल्यूड्स डिटेलिंग अ कोस्टल सीन एट वेराइंग स्टेज, मतलब दिन सुबह से लेकर शाम तक बहुत सारे कोस्टल सीन्स की डिटेलिंग जो है इसमें दिखाई गई है। एज द सिक्स कैरेक्टर्स और वॉइसेस, इन सिक्स कैरेक्टर्स को वॉइसेस के नाम से भी जाना जाता है। स्पीक वुल्फ, वुल्फ एक्सप्लोर्स कंसेप्ट्स ऑफ इंडिविजुअलिटी, सेल्फ एंड कम्युनिटी। वो इंडिविजुअल रूप में, सेल्फ और कम्युनिटी के रूप में भी दे आर गोइंग टू स्पीक और प्रेजेंट देमसेल्फ। वेव्स इज अ पोर्ट्रेट ऑफ द इंटरविंड लाइव्स ऑफ सिक्स फ्रेंड्स। मैंने कहा था कि छह फ्रेंड्स होते हैं जिनकी इंटरविंड लाइफ को बताया जाता है वेव्स में। बर्नार्ड है, नेविले, लुइस, जिनी, सुजैन एंड रोना। नोवेल इज डिवाइडेड इनटू नाइन सेक्शंस, पूरा नोवेल जो है नौ सेक्शंस में डिवाइडेड है। ईच ऑफ विच करस्पॉन्ड्स टू अ टाइम ऑफ डे एंड सिम्बोलिकली टू अ पीरियड ऑफ द लाइफ और इन द लाइफ ऑफ द कैरेक्टर्स। भाई कभी कभी जीवन को हम एक दिन में अगर डिफाइन करते हैं, तो जब हम सुबह की बात करते हैं तो इट इज़ अवर चाइल्डहुड, एंड धीरे धीरे जैसे दिन बड़ा दिन आगे बढ़ता जाता है और हम नून तक पहुंचते हैं, तो हमारा जीवन जो है वो मध्य में पहुंचता है। वी आर वेरी मच एनर्जेटिक इम्पोर्टेंट एंड वी आर वेरी मच इम्पोर्टेंट फॉर एवरी वन, राइट, लाइक द सन ऑफ नून। उस दोपहरी के सन की तरह हम एक समय होता है जब हम अपने जीवन में सबसे महत्वपूर्ण होते हैं। एंड एज सन स्टार्ट टू सेट, जैसे जैसे सूर्य अस्त होने के कगार तक पहुंचता है, जैसे जैसे दोपहर के बाद में रिटर्न होना शुरू होता है, तो जो उसकी गर्मी है, जो उसकी उष्मा है, वो खत्म होती चली जाती है। इन द सेम वे आवर लाइफ ऑल्सो स्टार्ट टू लूज दैट एनर्जी एंड एट लास्ट लाइक सन सेट्स वी आर ऑल्सो सैड। जैसे सूर्य छिपता है, हम भी हमेशा के लिए ऐसे छिप जाते हैं। तो बिल्कुल द लाइफ हैज़ बीन डिस्क्राइब्ड बाई अ डे और द इवेंट्स ऑफ द डे। ईच सेक्शन बिगिंस विद अ डिटेल्ड डिस्क्रिप्शन ऑफ द कोर्स ऑफ हिज दिस सिम्बोलिक डे, यानी हर सेक्शन में एक सिम्बोलिक डे को जो है वर्णित किया गया है। द फर्स्ट सेक्शन डील्स विद अर्ली मॉर्निंग, अभी बताया मैंने, और चाइल्डहुड when the six main characters are attending a day school together, मतलब वो जब बचपन में पैदा होना, बड़े होना, स्कूल जाना, ये सब मॉर्निंग पीरियड है, अर्ली मॉर्निंग पीरियड है, और सब मिलकर के स्कूल जाते हैं। एज ईच ऑफ द चिल्ड्रन अवेकन्स ही और सी बिगिंस एन इंटरनल मोनोलॉग कंपोज ऑफ थॉट्स, फीलिंग एंड इम्प्रेशंस। और जैसे ही वो उठते हैं तो वो अपने मोनोलॉग अपने आप से बात करते हुए दे स्टार्ट टू डेवलप द थीम ऑफ द नोवेल। द चिल्ड्रन इंटरेक्ट इन वेरियस वेज थ्रू आउट द डे, पूरे दिन किसी ना किसी तरीके से वो आपस में बात करते हैं। एंड ईच बिगिंस टू टेक शेप एज एन इंडिविजुअल इन रिस्पॉन्स टू द स्टिमुलस प्रोवाइडेड बाई द वर्ल्ड एंड बाई द प्रेजेंस ऑफ वन अनदर। एक दूसरे की उपस्थिति में और दुनियादारी में जैसे जैसे उनके सामने परिस्थिति आती है, दे स्टार्ट टू शेप देयर शेप और यू मे से देयर बॉडी और देयर थॉट्स इंडिविजुअली। Although their thoughts are somewhat incoherent and mostly fixated on immediate experience, उनके जो thoughts हैं कुछ हद तक incoherent हैं। It means they are not very much matured, they do not represent the matured phase, so you cannot call their thoughts matured one or important one, and mostly fixated on immediate experience because
they, as they get the experience, they gain the experience, they just mingle up with their thoughts, their distinct personalities begin to emerge. Bernard's, you know, loquacity and obsession with language, Neville's desire for order and beauty, अलग अलग देखिएगा Bernard की जो loquacity है, जो उसकी बोलने का तरीका है, you know, and obsession with language, Neville's desire for order and beauty. लुइस इनसिक्योरिटी एंड एम्बिशन, लुइस जो है वो इनसिक्योर है, एम्बिशियस है, जिनी जो है वो फिजिकलिटी, वो अपने फिजिकलिटी पर जस्ट टेक्स केयर, सुजेन्स इंटेंसिटी एंड अटैचमेंट टू नेचर, एंड रोडास ड्रीम लाइक एब्स्ट्रैक्शन फ्रॉम ऑर्डिनरी लाइफ. ये हम लोग सब, हमारा रिप्रेजेंटेशन है, बिकॉज ऑल ऑफ अस रिप्रेजेंट द डिफरेंट कैरेक्टर, डिफरेंट थिंग्स. हम सब किसी न किसी वर्चू और वाइस के वाहक हैं. डेफिनेटली वी जस्ट कैरी एनी ऑफ द वर्चू और एनी ऑफ द वाइस विद अस, राइट. द सेकेंड सेक्शन डील्स विद एडोलसेंस. अब सेकेंड सेक्शन जो आता है, जैसे जैसे सूर्य अपनी एडोलसेंस पे पहुँचता है, आफ्टर द बॉयज एंड गर्ल्स हैव बीन सेंट ऑफ टू देयर सेपरेट बोर्डिंग स्कूल्स, वो थोड़े बड़े होते हैं, उनको अलग अलग सेपरेट बोर्डिंग स्कूल्स में भेज दिया जाता है. बर्नार्ड लुइस एंड नेविले डिफर इन देयर रिएक्शंस टू द स्कूल्स अथॉरिटी एंड ट्रेडिशंस, वो सब अलग अलग बिहेव करते हैं, अलग अलग रिएक्ट करते हैं, एंड दे ऑल फॉर्म फ्रेंडशिप विद पर्सिवल. वहाँ एक नए कैरेक्टर पर्सिवल, जो सेवेंथ कैरेक्टर था, उससे इनकी दोस्ती होती है. अ पॉपुलर हैंडसम बॉय हु इज टू बिकम अ सेंट्रल फिगर इन द लाइव्स ऑफ द सिक्स मेन कैरेक्टर्स, जो इन सिक्स मेन कैरेक्टर्स के जीवन का एक मेन सेंट्रल फिगर बनता है. All three boys develop literary ambitions of some sort, though they differ markedly in their goals and expressions. Unke goals alag the, expressions alag the, but somehow they get attached or they get, you know, interested in literature. Unka jo ruchi hai, swabhav hai, wo literature mein aata chala jata hai. The girls mostly want school to be over and done with. Ladkiyan jaldi se school khatam karna chahti thi. जिनी डिज़ायर्स टू बिगिन हर रियल लाइफ इन द सोसाइटी, जिनी समाज में अपना वास्तविक जीवन शुरू करना चाहती थी. सुजैन लॉन्ग्स टू रिटर्न होम टू हर फादर, सुजैन अपने पिता के पास वापस लौटना चाहती थी. एंड हर फार्म, अपने फार्म में, फार्म पर. एंड रोडा वॉन्ट्स एन एस्केप फ्रॉम द डिस्टर्बेंस टू हर मेंटल सॉलिट्यूड कॉज बाय स्कूल, क्योंकि वो नेचर को पसंद करती थी, इसलिए वो चाहती थी कि जो मेंटल सॉलिट्यूड है, जो स्कूल में हम लोगों को मिला है, इसको वो उससे बचना चाहती थी. At the close of the section, each character sets out, whether for college, work or otherwise, on a more solitary track. अब स्कूल कॉलेज के बाद, पढ़ाई के बाद, उनके अपने अपने जीवन के जो पहलू हैं वो शुरू हो जाते हैं. The third section traces the characters through young adulthood. The third section है, अब उसमें उनके adulthood की बात करते हैं, बिल्कुल पीक पर जब सूर्य पहुँचता है. Bernard and Neville are at college together and remain close friends. They both admire Percival, but Neville has fallen in love with him. अब जो Percival, जो Neville है, वो उससे प्रेम करने लगती है, right? Percival has become the focus of Neville's desire for beauty and perfection. And now Neville has desire, has obsession over Percival. Bernard is concerned with his own gregarious nature and thinks deeply about the way his personality is constructed out of his relationship with others. अब जो बर्नार्ड है, नाउ ही वांटेड टू डेवलप हिज पर्सनालिटी, ही वांटेड टू शो हिमसेल्फ इन ए गुड रिलेशनशिप विद अदर पीपल, विद द सोसाइटी, हाउ ही कैन कंस्ट्रक्ट हिज रिलेशनशिप एंड हाउ ही कैन शो हिज पर्सनालिटी बिफोर अदर्स. नेविल शेयर्स वन ऑफ हिज पोएम्स विद बर्नार्ड, एंड द मोमेंट इज इम्पोर्टेंट फॉर बोथ ऑफ देम. लुइस इज वर्किंग एज ए मिड लेवल क्लर्क एट ए शिपिंग फर्म इन लंदन. सबके अलग अलग बिजनेस शुरू हो गए हैं, सबके अपने अपने जॉब शुरू हो गए हैं. ही स्पेंड्स हिज लंच आवर रीडिंग एट ए डिनर एंड पीपल वॉचिंग. अब वो जो अपने टाइम को जो है लंच करते हुए, अखबार पढ़ते हुए, है ना, लोगों को देखते हुए गुजारता है, होपिंग टू मेक पोएट्री आउट ऑफ हिज ऑब्जर्वेशंस ऑफ एवरी डे लाइफ. सुजैन इज एट होम ऑन हर फार्म एंड कम्यून्स विद द राइम ऑफ नेचुरल लाइफ. वो बिल्कुल प्राकृतिक जीवन में डूबना चाहती हैं. She walks across the fields before dawn and senses growth all around her. Though she begins to submerge her own active will. Back in London, Ginny and Rhoda attend the same party, though their experiences are very different. Ginny comes fully alive in the social setting and she takes a great sensual pleasure in the beauty of her surroundings
and in her own personal attractiveness. Rhoda, on the other hand, feels negated by the others around her and longs to disappear. उसकी इच्छा ये पहले से negative थी, गायब होना चाहती है. She doesn't like the multiple people, multitude, or she doesn't like the people around her. वो अपने आसपास लोगों को पसंद नहीं करती है. So that was the life of Ways, right? The fourth section is set later in childhood and centers on a dinner party. जिसका fourth section है, वो बाद में adulthood का जो बाद का time होता है और वो एक dinner party पर based होता है. Mean to honor Percival, इसका जिसमें उद्देश्य जो था उनका Percival को सम्मान देना था. अभी तक आपने देखा है कि we haven't come to know anything about Percival. Just वो central figure था, handsome boy था और इसकी बातें होनी है, but इसकी तरफ से कोई dialogue नहीं बोला गया है. Who is leaving for a position in the colonial government in India? जो एक उपनिवेशिक राज्य में भारत में एक अच्छी पोजीशन पर आना चाहता था या उसको भेजा जा रहा था. At the party, six characters are united again. पार्टी में सब लोग मिलते हैं. At first, the group is tense and uneasy in one another's company. पहले शुरू में वो एक दूसरे की कंपनी में अनिजी होते हैं and they primarily notice their differences. और उनको पहली बार पता चलता है कि उनके अंदर कितना अंतर आ गया है. When Percival arrives, however, these tensions are relaxed. जैसे ही Percival पहुंचता है उनकी टेंशन गायब हो जाती है and the group comes together. पूरा ग्रुप एक साथ हो जाता है. Briefly, the friends are united in a moment of true communion. वो सच्चे दोस्तों की तरह मिल जाते हैं and their individual voices seem to blend. उनकी जो व्यक्तिगत उनके जो विचार थे वो सब गायब हो जाते हैं. All too soon, however, the moment ends with the group dissolves back into a singular parts. एक बात बता दूं मैं आपको, जो कॉन्शियस जो टेक्निक ऑफ कॉन्शियसनेस है, इसमें आप कैरेक्टर्स की जो मनोदशा है, कैरेक्टर्स के अंदर जो बदलाव होते हैं, आप उसको देखने जा रहे हैं. जनरली आपने जो विक्टोरियन एज के या रोमांटिक एज के या मॉडर्न एज में भी कुछ पहले जो आपने नॉवेल्स पढ़े थे, वो नॉवेल्स क्या है, दे आर द स्टोरीज ऑफ लाइव्स एंड द इंसिडेंट्स ऑफ द लाइव्स दैट हैपेंस. लेकिन जो स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस है, यू फाइंड द प्योर डेवलपमेंट ऑफ द माइंड, ट्रू डेवलपमेंट ऑफ द माइंड. आप जो कैरेक्टर्स को पढ़ रहे हैं, कैरेक्टर्स दे आर नॉट टेकिंग प्लेस और दे आर नॉट डूइंग एनी सिमिलियर और डिसिमिलियर इंसिडेंट इन देयर लाइफ. उस इंसिडेंट की बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन जो अकॉर्डिंग टू टाइम, अकॉर्डिंग टू द चेंज ऑफ टाइम, जो माइंड में उनके चेंज आता है, हाउ देयर माइंड इज डेवलप्ड, हाउ दे फील, हाउ दे रिएक्ट, हाउ दे जस्ट टेक द थिंग्स एज इट हैपेंस और इट अक्यर्स, दैट इज कॉल्ड टेक्निक ऑफ कॉन्शियसनेस, राइट. हाँ, चेतना, जहाँ उनकी जहाँ चेतना काम कर रही है, इट मीन्स योर ऑल डेवलपमेंट डिपेंड्स ऑन दैट. तो इसलिए थोड़ा सा आप यू आर नॉट गोइंग टू बाउंड विद द स्टोरीज और यू आर नॉट गोइंग टू गेट योर सेल्फ कनेक्टेड विद द स्टोरीज, बट एग्जैक्टली इट इज द स्टोरी ऑफ एवरी वन, बिकॉज वी ऑल लिव अंडर सम साइकोलॉजिकल प्रेशर, सम कॉन्शियस और अनकॉन्शियस लेवल. हम सब उस पार्ट को जीते हैं, राइट. तो जब मिलते हैं, नाउ वी कम टू नो द डेवलपमेंट ऑफ देयर पर्सनल लाइफ. ऑल टू सून, हाउएवर, द मोमेंट एंड्स विद द ग्रुप डिसॉल्व्स बैक इनटू इट्स सिमिलर पार्ट्स. लोग अलग अलग हो जाते हैं. फिफ्थ सेक्शन टेक्स प्लेस नॉट लॉन्ग आफ्टर द डिनर पार्टी. जो पांचवा सेक्शन है वो डिनर पार्टी के तुरंत बाद का होता है. व्हेन द फ्रेंड्स हैव लर्न दैट Percival हैज बीन किल्ड इन इंडिया. और उन सारे मित्रों को पता चलता है कि Percival को भारत में उसकी मतलब उसको मार दिया गया है. Neville is devastated by the news. वो बड़ा पर दुखी हो जाता है. Overwhelmed by a sense of death and the fragility of life. वो जीवन की जो क्षणिक जो जीवन है और मृत्यु का जो भाव है, जब हम किसी बहुत नियर अपने नियर डियर की डेथ के बारे में सोचते हैं, तो कहीं ना कहीं एक क्षण के लिए हम सन हो जाते हैं, रुक जाते हैं और ठहर जाते हैं. मतलब वहाँ कुछ क्षण के लिए बिल्कुल जीवन और डेथ के बारे में सोचते हैं. Bernard is torn between joy and sorrow. His child has just been born and his friend has just died. अब वो Bernard जो है वो जॉय एंड सोरो के बीच में पिसता है. वो कहता है कि उसका बच्चा, उसका एक बेटा हुआ था, उसका बच्चा पैदा हुआ था और उसका फ्रेंड मर गया था. तो कहता है कि एक तरफ उसको खुशी हुई अपने बेटे के पैदा होने की और दूसरी तरफ अपने दोस्त के मरने की का दुख हुआ, राइट. Bernard goes to a museum to look at paintings and finds a kind of solace. वो एक म्यूजियम जाता है, एक पेंटिंग देखता है और उसको सोलेस, मतलब उसको थोड़ी शांति मिलती है. इवन एज ही इज अवेयर दैट हिज मेमोरीज ऑफ Percival मस्ट इनएविटेबली फेड. अब वो कहता है कि वो उसकी जो मेमोरीज हैं वो कभी जाने वाली नहीं है, कभी उसको भूलने वाली नहीं है.
Rhoda finds similar solace in music when she attends an opera soon after she learns of Percival's death. जब वो Percival's की डेथ के बारे में सुनती है तो वो ओपेरा में जाकर के म्यूजिक सुनती है और म्यूजिक में वो अपने दुख को छिपाने का प्रयत्न करती है एंड शी फाइंड्स द स्ट्रेंथ टू गो ऑन फॉर ए टाइम और म्यूजिक उसको जो है आगे बढ़ने की प्रेरणा देता है. इन द सिक्स्थ सेक्शन द कैरेक्टर्स हैव एंटर्ड फुल मैच्योरिटी. ये पूरी तरह से मैच्योर हो चुके थे कैरेक्टर. लुइस इज राइजिंग इन हिज फॉर्म एंड लीड्स अ सॉर्ट ऑफ डबल लाइफ. लुइस जो है वो अपनी फर्म चला रही थी और वो डबल लाइफ जी रही थी ऑल्दो ही इज़ ए रिस्पेक्टेबल बिजनेस मैन ही इज ड्रॉन टू ए सीनियर साइड ऑफ लाइफ एंड स्पेंड्स हिज टाइम रूमिंग अराउंड पुअरर नेबर्स. जैसी जिसकी नेचर होती है वो हालांकि एक बहुत सम्मानित बिजनेस मैन था लेकिन फिर भी जैसा कि उसका हार्ट था मतलब सॉफ्ट कॉर्नर था वो अपना टाइम कुछ समय जो है गरीबों के बीच में घूम कर गुजारता था. Louis and Rhoda have become lovers. Now Louis and Rhoda, they started to love each other. Suzanne is the mother now. Suzanne ki shaadi ho gayi thi, wo maa ban gayi thi. Both deeply gratified and shifted by her chosen life. On one hand, she is fully a part of the cycle of natural life. Ek taraf wo prakriti ki premi thi. On the other, her own life has become subordinate to the lives of her children. Bachchon ke aate hi uska jeevan subordinate ho jata hai. जहाँ वो एकदम सब कुछ डिसीजन करने वाली थी लेकिन जब बच्चे बड़े होने लगते हैं सी बिकम्स यू नो एट द साइड एंड द ऑन गोइंग लाइफ ऑफ द फार्म. जिनी कंटिन्यूज हर प्योरली फिजिकल एग्जिस्टेंस टेकिंग लवर्स बट नेवर सेटलिंग डाउन. वो प्रेम करता था लेकिन सेटल नहीं हुआ था. कंटेंट टू रिवेल इन हर ओन बीइंग. नेविले ऑल्सो मूव्स फ्रॉम लवर टू लवर बट इन हिज केस ही इज ट्राइंग टू कीप द इंटेंसिटी ऑफ फर्स्ट डिजायर अलाइव. इट इज़ द सोर्स ऑफ हिज क्रिएटिविटी. मतलब कुछ भी हो उसने अपनी क्रिएटिविटी को खत्म नहीं किया था. मतलब ओवरऑल ही वॉज क्रिएटिव एंड ही यूज टू डू समथिंग फॉर क्रिएटिविटी. राइट, ये आपका वेव्स खत्म हुआ. तो आपने वेव्स को देखा है, सिक्स कैरेक्टर्स की कहानी है और सिक्स कैरेक्टर जो हैं अलग अलग तरीके से अपने जीवन को जीते हैं. एंड यू नो इट हैपन्स विद अस ऑल. नथिंग न्यू हैपन्स. आई थिंक दिस जॉयज एंड सोरोज दीज थिंग्स आर द पार्ट ऑफ आवर डेली लाइफ. ये सब हमारी डेली लाइफ का पार्ट है. And we live every day we get happy, every day we get sad, get upset. So these are the parts of our daily routine and we should be adjusted in such environment, such atmosphere and we live in that way. तो ये आपका Virginia Woolf खत्म हुआ है. इसके चार नॉवल हमने अच्छी तरह से पढ़े हैं. Now the next writer is James Joyce. James Joyce को थोड़ा सा शुरू कर लेते हैं, बाकी हम इसको कल करेंगे क्योंकि अभी 5-7-10 मिनट बची हुई है. सो लेट अस डू द थिंग्स इन दैट वे. ओके, जेम्स जॉयस थोड़ा सा शुरू कर लेते हैं. जेम्स जॉयस को ये बहुत अच्छे नॉवलिस्ट हैं, बहुत अच्छे नॉवलिस्ट हैं, बहुत ज़्यादा पढ़े जाने वाले नॉवलिस्ट हैं. एंड सम हाउ मतलब डायरेक्टली द क्वेश्चंस विल बी आस्क्ड. अगर हम ये लगभग 7-8 नॉवलिस्ट हैं, मुझे लग रहा है कि इस वीक में हम इसको ख़त्म करने की पूरी कोशिश करेंगे क्योंकि जो मैंने वर्क दिया इस बार बहुत इंपॉर्टेंट वर्क दिया है और केवल हम उसी वर्क को पढ़ने जा रहे हैं. भाई नेटवर्क खराब है या क्या है, ओनली 6 पीपल्स आर विजिबल इन द क्लास. आई डोंट नो वेयर अदर्स हैव गॉन. Care, no way. James Joyce, his time period, his time spans cover 1882 to 1941. इसमें सविता नहीं है. सविता टाइम चेंज हो गया लेकिन अभी भी आप लोग नहीं आ रहे हैं. सोनल आप भी नहीं हैं इसमें और बाकी सब हैं. ठीक है, कृष्ण कुमार उनके साथ प्रॉब्लम चल रही थी, वो भी नहीं पहुँचे. उनके यहाँ कोई बीमार है लेकिन दे आर एवरी वन इज मिसिंग समथिंग और ये मिस होना बहुत खतरनाक चीज़ है क्योंकि नाउ वी आर एट द पीक टाइम. जेम्स जॉयस वॉज बॉर्न इन डबलिन आयरलैंड ऑन 2 February 1882. इसको सही कर लीजिएगा, 1882 में इसका जन्म हुआ था भाई और डबलिन में हुआ था, डबलिन आयरलैंड में. ओके, ही वॉज एजुकेटेड एट जेसुइट स्कूल्स यू नो क्लोंगोज एंड यू नो क्या है बेल्विडेयर एट द यूनिवर्सिटी कॉलेज डबलिन. ओके, डॉक्टर अर्चना भी नहीं आज. गुड, आफ्टर हिज ग्रेजुएशन जॉयस लेफ्ट आयरलैंड एंड इमिग्रेटेड टू पेरिस.
after completing graduation, he left Ireland and he settled in Paris, where he worked as a journalist and teacher. Right. Joyce's first published work was Chamber Music. It was a collection of 36 love poems. Initially, Joyce started to write poems, and later on, he started to write novels. His poetry was noticed by Ezra Pound and T.S. Eliot and included in Pound's Influential Images Anthology in 1914. Jo Ezra Pound aur inki jo Images Anthology thi, now he became the part or he became the member of that movement. His collection of 12 short stories, Dubliner's Dew, on his Irish experiences and analyzed the stagnation of Dublin society. Isme short stories bhi bahut sari likhi hain jo Dubliner's Dew में जो है पब्लिश हुई थी, इस नाम से जो पब्लिश हुई थी, राइट। जॉयस नॉवेल्स आर नोन फॉर देयर एक्सपेरिमेंटल यूज ऑफ लैंग्वेज एंड मॉडर्निस्ट फॉर्म्स। वर्जीनिया वुल्फ की तरह इसके भी जो नॉवेल्स हैं, दे आर एक्सपेरिमेंटल यूज ऑफ लैंग्वेज एंड मॉडर्निस्ट फॉर्म। इन हिज नॉवेल्स जॉयस यूज द स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस टेक्निक्स। मैं अभी बात कर रहा था कॉन्शियसनेस टेक्निक जो है, इट इज नैरेटिव डिवाइस टू रेंडर द फ्लो ऑफ थॉट्स एंड इंप्रेशंस इन द कैरेक्टर्स माइंड। जो हमारे दिमाग में जो घटनाओं से प्रति घटनाओं से जो फर्क पड़ता है, जो डायरेक्ट फर्क पड़ता है दिमाग पर, दैट इज कॉल्ड स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस टेक्निक। राइट। अ नैरेटिव डिवाइस टू रेंडर द फ्लो ऑफ थॉट्स एंड इंप्रेशंस इन द कैरेक्टर्स माइंड। एंड द एपिफेनी, अ मोमेंट ऑफ सडन रियलाइजेशन दैट कॉजेज अ चेंज इन द कैरेक्टर्स पर्सपेक्टिव वर्ल्ड। ये एपिफेनी कहलाती है, ठीक है, मतलब अचानक जो हमारे व्यू में, परसेप्शन में जो बदलाव आ जाता है। जॉयस अ पोर्ट्रेट ऑफ आर्टिस्ट एज ए यंग मैन, इसके तीन नॉवेल्स हम पढ़ेंगे। इट इज सेमी ऑटोबायोग्राफिकल नॉवेल एंड दैट डिस्क्राइब द फॉर्मेटिव ईयर्स ऑफ द लाइफ ऑफ स्टीफन डिडलस द प्रोटोगोनिस्ट। इसका कैरेक्टर है, इसका हीरो है, वो स्टीफन डिडलस है, राइट। और ये सेमी ऑटोबायोग्राफिकल नॉवेल, इट मीन समहाउ इट डिस्क्राइब्स, इट डिपिक्ट्स द लाइफ ऑफ जेम्स जॉयस हिमसेल्फ। His most celebrated novel, Ulysses, जो सबसे important है इसका, Ulysses किसने लिखा है और कुछ बताएगा मुझे? Tennyson ने लिखा है और epic है ये, right? और इसने James Joyce ने novel लिखा, तो ये सवाल ज़्यादा important है और exam में पूछे जाने की ज़्यादा संभावना है। The passage of its protagonist, Leopold Bloom, on 6 June 1904, right? This novel features different narrative styles such as third person narration, with dialogue and interior monologue interposed and first person narration with distinctive styles, right? kai tarah se technical technique se jo hai isko bataya gaya hai. Different narrative devices obscure the development of the plot and create ambiguity. Jaise isme Fritz Gandweg is considered to be Joyce's most incomprehensible work. Ye thoda lamba bhi hai aur matlab bahut depicted, bahut differently depicted hai. What noted for its convoluted language, it develops a, you know, polyglot language composed of words of many different languages. इसमें बहुत सारे languages को जो है, okay, हाँ Tennyson में, very good, बहुत सारी languages में जो है, बहुत languages के words जो है इसमें use किए गए हैं. Joyce died in Zurich on 30th January 1941. वर्क में तीन नॉवेल्स सबसे इंपॉर्टेंट है, और भी लिखा है, लेकिन हम जो बात करेंगे केवल तीन नॉवेल्स की बात करेंगे। अ पोर्ट्रेट ऑफ द आर्टिस्ट एज ए यंग मैन, यूलाइसिस, और एक फिंच गेंस वेक, राइट। ये दो वर्क इसके बहुत इंपॉर्टेंट है, तो शुरू हम कल करेंगे इसको, टाइम हमारा हो गया है, तो पोर्ट्रेट ऑफ द आर्टिस्ट एज ए यंग मैन ये कल शुरू करेंगे यहाँ से, राइट। कल हम जेम्स जॉयस को कंप्लीट कर लेंगे, कल ये हमारा खत्म हो जाएगा, और मतलब रोज़ एक नॉवलिस्ट खत्म होगा, तो लगभग 8-10 नॉवलिस्ट इसमें बहुत महत्वपूर्ण है जिनमें से लगातार एग्जाम में पूछे जाते हैं, और माइनर नॉवलिस्ट वो 3-4 नॉवलिस्ट एक दिन में ही खत्म हो जाएंगे, ठीक है। प्लीज़ बी ऑन टाइम एवरी डे, बिकॉज एट 6 आई हैव माई अनदर क्लास, सो एट एग्जैक्ट 5 आई विल स्टार्ट माई क्लास एंड 5 to exact 6 विल फिनिश इट, ओके। तो आपकी जो प्रॉब्लम्स हैं वो देखिएगा, टेस्ट हम इस बार क्योंकि ज़्यादा हो जाएंगे, तो लगातार तीनों दिन टेस्ट होंगे, फ्राइडे भी, सैटरडे भी और संडे भी, क्योंकि इंडिविजुअली एक टेस्ट वर्जीनिया वुल्फ का होगा, एक जेम्स जॉयस का होगा, फिर इसके बाद में जो भी हम पढ़ेंगे, चाहे जोसेफ कॉनरेड पढ़ें या फिर और जो भी पढ़ेंगे, उन सब के जो है नोवेल्स इसमें, सबके क्वेश्चन सेपरेटली होंगे।
ठीक है साहब, ओके, थैंक यू वेरी मच।